JPEX ऐप ऐसा ऐप है जिसमें आप मुख्तलिफ़ किस्म के साउंड इफ़ेक्ट को यूज़ कर सकते हैं। इसमें डिफरेंट किस्म के फ़नी साउंड्स और डिफरेंट किस्म के साउंड्स आपको यहाँ पे अवेलेबल है। ये आप अपने वीडियोस में यूज़ कर सकते हैं। इसमें फार्ट साउंड्स आपको मिल जाते हैं, हेयर क्लिपर साउंड्स आपको मिल जाते हैं, प्रैंक के डिफरेंट साउंड्स आपको मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ और भी बहुत सारे मीम्स के साउंड्स आपको मिल जाते हैं। तो आपने प्ले स्टोर से इस ऐप को डाउनलोड करना है और जस्ट इसको ओपन करना है। जब आप इस ऐप को ओपन करते हैं तो इसका इंटरफेस जो है आपको कुछ ऐसा शो होगा। यहाँ पे आपने कुछ सेकंड वेट करना है और इसको कंप्लीट लोड होने देना है। जब ये कंप्लीट लोड हो जाते हैं आपने एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे आपने जस्ट क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे जो है आपको ऑप्शंस मिल रहे हैं, जैसा कि यहाँ पे पहले पे हॉट है, फार्ट है, मीम्स है, हेयर क्लिपर है और भी डिफरेंट्स आपको यहाँ पे टूल्स मिल जाते हैं, जहाँ पे जो है डिफरेंट किस्म के साउंड्स हैं। तो मैं पहले आपको यहाँ पे एक जो है फ्लाई का जो है साउंड मैं आपको सुनाता हूँ, तो ये आप देख सकते हैं। इसी तरह मीम्स का मैं आपको सुनाता हूँ। यहाँ पे ये वाला मेरा पसंदीदा मीम्स है, ये देखें। इसी तरह करके आप अपने वीडियोस में इनको यूज़ कर सकते हैं।